ये मेरा धर्म है। राज्य के लिए तो मैं अपने प्राण भी अर्पण कर सकता हूँ। राज्य के लिए तो तुम अपने प्राण भी त्याग सकते हो, पर क्या राजकुमारी को त्याग नहीं सकते? अपने कर्तव्य के पालन के लिए अपने प्रेम की बलि चढ़ा दोगे भैरव? लोग तुम्हें वचन का पक्का तो अवश्य कहेंगे, परंतु ये मत भूलना कि तुम्हारा दिया गया एक एक वचन हमारे रक्त से लिखा जाएगा। मेरी सांस, मेरा जीवन, मेरा प्रेम, मेरा सब कुछ तुम ही हो मैत्रा। महाराज को दिए हुए वचन की वजह से तुम्हें स्वीकार नहीं कर सका।